सभी को प्रेज़ और जय मसीह। परमेश्वर की जीवित हज में आप सभी का स्वागत है। कैसे हो आप सब? आज 28 जुलाई है और आज हमारा 21वां उपवास है। ये प्रार्थना भोर की प्रार्थना है, 4 बजे बनी है। जैसा आपको पता है अभी 3 दिन की नाइट प्रेयर हमारी 2 दिन कंप्लीट हो चुकी है, 1 दिन की और है और उपवास भी चल रहे थे 21, जिसमें आज 21वां दिन है। सुबह की 6 बजे प्रार्थना आती है। हो सकता है उपवास खत्म हो जाएंगे आज, नाइट प्रेयर खत्म हो जाएगी आज, ठीक है। लेकिन इसके बाद भी ये प्रार्थना आती रहे, चाहे प्रार्थना आज की हो चाहे पहले की हो, देखना आपका फ़र्ज़ है। आज जब मैं चाहते प्रार्थना कर रहा था तो परमेश्वर की आवाज़ आई का ये प्रार्थना कर, ये आशीष खोल सुबह 4 बजे। और परमेश्वर ने कहा ये वाली प्रार्थना कर, इस वचन के अकॉर्डिंग प्रार्थना कर। और फिर मैंने सोचा कि हो सकता मैं पुरानी प्रार्थना डाल दूं, लेकिन परमेश्वर ने मुझसे कहा नहीं, ये प्रार्थना कर और आशीष स्वर्ग से खुलेगी यीशु मसीह के नाम से। और जब खुदा ने बोल दिया ना, सुबह 4 बजे की आवाज़ जो परमेश्वर की आवाज़ है, मैं कहता हूँ खुदा का दास होने के नाते दुनिया इधर की उधर हो जाए। ये ब्लेसिंग आप आपके परिवार के यीशु मसीह के नाम से, मैं कहता हूँ दुनिया इधर की इधर हो जाए। ये ब्लेसिंग आप और आपके परिवार के यीशु मसीह के नाम से, और जिससे विश्वास हो तो बोला आमीन। आइए प्रार्थना करके धन्यवाद करते पिता, आज का वचन प्रार्थना संदेश भविष्यवाणी प्रोफेसी सब तेरी ओर से तूने आवाज़ दी, तेरा दास बोलने आ गया। अब मैं विश्वास से घोषणा करता हूँ, जो सुनेगा सेम नहीं रहेगा यीशु मसीह के नाम से आमीन। देखिए जो व्हाट्सअप नंबर को दिख रहा है, जो व्हाट्सअप नंबर आपको दिख रहा है वो आज ही वैलिड है। उसके बाद हो सकता है कि मैं फिर से ये व्हाट्सअप नंबर ना डालूँ। हाँ, कुछ दिन कुछ महीने बाद मैं डालूँ, क्योंकि बहुत नंबर जुड़ गए हैं। अब उन नंबर को मैं अपने पर्सनल नंबर से जोड़ूंगा, तो जो आज जुड़ जाएंगे ठीक है, क्योंकि उसके बाद मैं अपना पर्सनल नंबर है ना इस व्हाट्सअप से जोड़ूंगा, ट्रांसफ़र करूंगा, ठीक है। और फिर मुझे देना होगा तो मैं यही नंबर 2-3 महीने में जैसे भी होगा दे दूंगा। परमेश्वर धन्यवाद करता हूँ, खुदा ने बोला है काम होंगे। ये स्वर्ग का परमेश्वर है, झूठ नहीं बोलता, बिंदु इधर की उधर नहीं हो सकती। परमेश्वर ने मुझसे कहा, हकीकत में आपको पता है मैं जो बोलता हूँ परमेश्वर के अकॉर्डिंग बोलता हूँ और एक फ्रेंडली बोलता हूँ, है ना, एक परिवार की तरह बोलता हूँ। मैं जो सुबह बैठा, मैं कहा प्रभु क्या प्रार्थना डालूँ। प्रार्थना करी, मैंने प्रभु से बात करी, बहुत अच्छे टॉपिक पे प्रभु बात कर रहा है इस समय। तो मैंने कहा प्रभु क्या प्रार्थना करूँ। मैं देखने लगा कोई पुरानी प्रार्थना मिल जाए सुबह वाली, लेकिन प्रभु ने कहा नहीं बेटा तू क्या कर रहा है, तो ये प्रार्थना कर, ये घोषणा कर, लोगों की आशीष बंदी है उसे खोल और मैं खोलूँगा यीशु मसीह के नाम से आमीन। तो परमेश्वर धन्यवाद है, ये स्वर्ग की आवाज़ है, ये परमेश्वर की आवाज़ है, स्वर्ग के परमेश्वर की आवाज़ है। अब एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, मैं तो आपको नहीं देख रहा, आप तो मुझे देख रहे हो, सुन भी रहे हो, तो मैं आपका आमीन नहीं सुन सकता। तो कोई ऐसा होगा जो आमीन में कंजूस होगा? नहीं ना, आपको आमीन लिखना है जितना हो सके उतना, क्योंकि ये परिवार का सवाल है, ये आपके छुटकारे का सवाल है, ये आपकी आशीष का सवाल है। जो इंसान आमीन में ही कंजूस हो गया, जो इंसान आमीन में ही आलस हो गया, वो कहाँ से आशीष पाएगा? आमीन लिखे और बरकतें देखे आमीन। देखिए खुदा ने वचन दिया है, प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद करते पिता, आज का वचन सबके जिम्मे कार्य करे यीशु मसीह के नाम से आमीन। तो प्रभु धन्यवाद करता हूँ हमारी ऑनलाइन प्रार्थना के लिए जो सुबह 6 बजे आती है, दूसरा 10:30 बजे भी लाइव आता है। अगर आप जुड़ना चाहें तो आप जुड़ सकते हैं। अगर आज मैंने करना तो 10:30 बजे करूँगा मैं, ठीक है। तो 10:30 बजे ज़रूर मिलना रात के टाइम, क्योंकि आज मैं और लाइव प्रार्थना करूँगा। वचन है प्रभु ने दिया मुझे मत्ती 18 उसका 18 लिखा, यीशु मसीह ने कहा है मैं तुमसे सच कहता हूँ, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो कुछ तुम पृथ्वी बांधोगे वह स्वर्ग में बंधेगा, और जो कुछ तुम पृथ्वी खोलोगे वह स्वर्ग में खुलेगा। फिर मैं तुमसे कहता हूँ कि यदि तुम में से 2 जन पृथ्वी पर किसी बात के लिए एक मन होकर उसे मांगे तो वह मेरे पिता की ओर से जो स्वर्ग में है उसके लिए हो जाएगी। क्योंकि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से इकट्ठे होते वहाँ मैं उनके बीच में होता हूँ। ये परमेश्वर का वचन है, ये यीशु मसीह की वाणी है। पहला क्या कहा है? मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो कुछ तुम पृथ्वी बांधोगे हम बांधेंगे। बीमारियाँ तक, जहाँ से बीमारी आ रही है, जहाँ से गरीबी आ रही है, श्राप, अभिशाप, पाप, है ना, उन चीज़ों को बांध देंगे जो स्वर्ग से बन जाएगी।
फिर खोलेंगे हम आशीषें जो अभी तक नहीं खुली, और फिर हम होंगे एक मन होकर प्रार्थना कर रहे हैं। और इस प्रार्थना के द्वारा हमारा आंसर 110% आ रहा है यीशु मसीह के नाम में। मैंने कहा हमारा आंसर 1000 गुना आ रहा है यीशु मसीह के नाम से। विश्वास करते हो तो बोलो आमीन। आइए प्रार्थना करेंगे। Holy Ghost fire in the name of Jesus, बरोबर right now in the name of Jesus। पिता तेरा दास तेरी आवाज़ पे आया है कि तेरी आवाज़ स्वर्ग से है। जितने मुझे सुन रहे वो नाचेंगे, झूमेंगे, उठेंगे यीशु मसीह के नाम में। अपनी बड़ी बड़ी गवाहियाँ देखेंगे, अपनी बड़ी गवाही देखेंगे पिता। हाँ मेरे परमेश्वर, तूने कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ जो तुम पृथ्वी बांधोगे मैं बांध रहा हूँ पिता। हर अंधकार की शक्तियाँ, बीमारी, तकलीफ पिता, जादू टोना, कर्जे का आत्मा, निराशा, परेशानी, सुसाइड, व्यभिचार, अंधकार, कर्जा, हर प्रकार के नशा, हर प्रकार के एडिक्शन, हर वो चीज़ जो तूने नहीं भेजी, मैं उस चीज़ को बांधता हूँ यीशु मसीह के पृथ्वी पे जो स्वर्ग में बंध रही है पिता। अब मैं खोलता हूँ पिता, तेरा दास होने के रहते हमें एक मन हो रहे समय सारे जने वो आशीष जो अभी तक बंधी हुई है, चंगाई, छुटकारा पिता, बेबी ब्लेसिंग, यानी कि हर वो आशीष जो भी बंदी है, हर वो आशीष है जो पिता बंदी में खुल जाए यीशु तेरे सामर्थ्य में। खुले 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 यीशु मसीह के नाम में। अब वो स्वर्ग से खुल गई है पिता, वो हमारे जीवन में आ रही है और हम आमीन बोल के रिसीव कर रहे हैं। आपने कहा जब तुम 2 दिन होके पृथ्वी पर किसी बात के लिए सहमत होकर मांगोगे तो स्वर्ग से हो जाएगी। अब मैं बिलीव है आज मैंने जो मांगा है इसके साथ मिलकर, चाहे वो मकान की आशीष हो, चाहे वो बेबी ब्लेसिंग हो, शादी की हो, घर की हो, मकान की, स्पिरिचुअल लाइफ की हो, चंगाई की हो, छुटकारे की हो, नशे की जो चला गया उसकी वापस आने की, कुछ भी हो, ए से जेड तक जो तुम मुझसे ज़्यादा जानता है, वो सब आशीषें खुल चुकी है पिता। और जितने शैतान के काम थे सब बंद गए हैं पिता। मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। और जितने विरोधी हमें देखेंगे वो ये कहेंगे कि सच में ये परमेश्वर के संतान है। इस घोषणा, इस सुबह की प्रार्थना मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। जिन्होंने सुना वो नाचे, झूमे, खुद ही से उछल पड़े, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ क्योंकि वो विश्वास से रिसीव कर रहे हैं और मैं विश्वास से डिक्लेयर कर रहा हूँ और मैं भी इसको रिसीव करता हूँ पिता। तेरा दास होने के नाते मैं घोषणा करता हूँ प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन आमीन। पिता परमेश्वर का प्रेम, प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह, पवित्र आत्मा के सवक्ता सबके साथ बनी रहे, आमीन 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 यीशु मसीह के नाम से। मुबारक हो, आशीषें आ चुकी है। मुबारक हो, सारे काम शैतान के बन चुके हैं। मुबारक हो, आप बड़ी गवाही के साथ आ रहे हो। प्रभु आपका आशीष दे। गॉड ब्लेस यू। जय मसीह की।